आपने कभी ना कभी सोचा ही होगा कि गूगल से आने वाली ये आवाज, ओह सॉरी गलती से लगी ये वाली सुनो। Our home planet is unique in our solar system, being the only known planet to support life, with the surface covered mostly by आखिर ये आवाज है किसकी? तो देखो ये गूगल से आने वाली आवाज कायरन जैकोबिन मोहतरमा की है। नेक्स्ट, आपने इस मैथ्स के साइन को कहीं ना कहीं किसी भी इक्वेशन में यूज तो किया ही होगा, जिसे हमें इक्वल टू कहता है। वेल्स के गणितज्ञ रॉबर्ट रिकॉर्ड ने इसकी खोज की थी, और पता है कैसे की थी? इस साइन को रॉबर्ट रिकॉर्ड इक्वल टू के सेंटेंस में लिखते थे, जिससे वह थक जाते थे। फिर उनके दिमाग में इस साइन का आइडिया आया और ऐसे इक्वल टू की खोज हुई। है ना इंटरेस्टिंग? लाइक और सब्सक्राइब कर देना।